हुश, हुश, आच, आच, हाँ। मेंटल इंसान पागल हो, क्या कर रहे हो? क्या आंटी बात पता है क्या? मैं थप्पड़ मारना आंटी कहा दो। हुश। अच्छा गाइस, दिस इज अली अहमद। गाइस, आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपने वीडियो कहीं से भी स्किप नहीं करनी, वीडियो पूरी देखना। इस वीडियो का शाउट आउट है शेख ज़हीर अब्बास को। बहुत अच्छी वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सब्सक्राइब करें। तो हम चलते हैं, मिलते हैं वीडियो के बाद। हुश, यार तू पागल है, क्या हुआ जानी? एक थूक फेंक दिया तूने। जानी थूक फेंका है वो, मेरे जानबूझ के नहीं फेंका, एकदम आ गया ना। एकदम कैसे आ गया? यार- साइड पे नहीं कर सकता था? नहीं साइड पे कैसे दिखाओ, तेरे किधर दिखाओ, ये देखो, दिखाओ। एक मिनट पीछे तो हो। नहीं डर क्यों रहे हो? मैं वैसा नहीं जैसे तुम मुझे समझ पता है रहे हो। वैसे नहीं हो, लेकिन क्या कर क्या रहे हो? नहीं ये अगर क्या मैं किया? वैसे नहीं, तुम मुझे वैसे समझ क्यों रहे हो? तो फिर किया ये क्या? थूक क्यों फेंक रहे हो? जानी मैंने थूक फेंका, इसका मतलब थोड़ी कि मैं वैसा आगे हूँ। करो यार, यहाँ पे पीछे देखो बात सुन, मेरी बात सुन, इधर आओ, हाथ पीछे पकड़ो। हाथ ना पकड़ो मेरा। नहीं हाथ तो पकड़ो। ओए इधर पीछे क्या कर क्या रहे हो तुम? वैसे ही बता रहा हूँ, थूक जाया नहीं हाँ, होना तो चाहिए फिर पीछे हटो ना। ना, अगर साइड- थूक आ गया तो इसको इस्तेमाल में ले आते तो हैं। हाँ तो फिर पीछे करो ना। पीछे ये क्या कर लो। ये कैसी बातें कैसी कर रहे हो पीछे कर लूँ? तुम? बातें कैसी कर रहे हो तुम? पागल हो यहाँ से? क्या चले जाए यहाँ से? सॉरी आ जाता हूँ। हाँ। मेंटल इंसान पागल हो, क्या कर रहे हो? कुछ भी नहीं छिंग, मैंने मुंह भी उधर किया था, एकदम आपकी तरफ मुड़ उधर गया। किया, सारी चीजें तो मेरे भी आई हैं। सही आप सही कह रहे हैं, एकदम मैंने ऐसे किया, एकदम मुंह ऐसे हो गया मेरा। मेरी क्या ये गलती क्या इसमें? बदतमीजी है? नहीं बदतमीजी क्या? दूसरी तरफ मुंह नहीं कर सकते आप। नहीं मैंने उधर ही किया था, लेकिन सीन पता है कि जब भी मैं कोई खूबसूरत लड़की देखूँ ना तो एकदम से मुझे छींक आ थप्पड़ मारूंगी मैं मुंह पे। नहीं रुक गई छींक, इसका मतलब आप खूबसूरत नहीं है। ये क्या बदतमीजी है? नहीं, आप खूबसूरत हो। नहीं मैंने कब बोला? मैं तो हैंडसम एक हूँ, गंदी खूबसूरत छींके हूँ। मार रहे हो मेरे ऊपर। गंदी नहीं, साफ थूक है मेरी थूक सारी साफ होती है। मैं गुटखा कितने पान गंदे हो। नहीं, मैं मावा गुटखा शुटका नहीं ना खाता, इसलिए मेरी थूक साफ है। मुंह उस तरफ करके नहीं कर सकते। तो मैं वही तो बता रहा हूँ, कॉल नहीं ना इस दफा खांसी की, के उधर मुंह कर लो। देखिए आंटी बात पता है क्या? मैं थप्पड़ मारना आंटी कहा दो। आप हो गए आंटी। आंटी पे भी गुस्सा आता है। नहीं मैं अंकल हो सकता गंदा हूँ। इंसान। ये आंटी क्या है? लेकिन इतनी गुस्सा ना इतनी करें। छींके होती हैं, इस तरह क्यों होती है गंदी? यार क्या कर रहे हो यार? हाँ ये क्या कर रहे हो? जानी मैंने क्या किया है? तुम बताओ, तुम्हारे साथ क्या मैंने कुछ किया है? हाथ पीछे करो ना, ये थूक क्यों फेंक रहे हो आप? जानी थूक थोड़ी फेंक आपको नजर नहीं आ रहा? वो दिमाग छींक में आई क्या थी मेरे आता पर। भाई पीछे करो, क्या कर रहे हो आप? कुछ ऐसे ही हो रहा था, ऐसे एकदम से छींक आ गई थी। गलत बात है यार, जानी आपको नजर नहीं आ नजला रहा, जुकाम हुआ, तुम बात तो गलत सुनो। बात है यार, ना करो आप। आपको नजर नहीं आ रहा? नहीं आ रहा, लेकिन भाई की एक छोटी सी बात सुनोगे? क्या सुन? इधर हो, कान में बात। नहीं ऐसे तो नहीं ना, आप पीछे होके बात करो ना। धरो तो मत अच्छा ना, पीछे होके देखो- बात करो, देखो। गंदा सारा गंदा कर दिया यार मुझे। लेकिन मैं मुंह से इतना गंदा नहीं, नहीं आप पीछे करूँगा। होके बात करो, मुझसे गलत बात है, ये कैसी बातें कर रहे हो यार? सॉरी, फिर मैं जा रहा हूँ। अब दोबारा नहीं ऐसे करना, पीछे हो जाओ। जाओ यार आप। हच! हाँ। ये क्या किया तुमने? जी मैम, ये क्या किया? वो छींक आरती कर दी मैंने, छींक तो एकदम। छींक आ रही है तो इधर करनी है। नहीं I'm so sorry, पता नहीं चला मेरा, मुझे पता नहीं क्या हो गया, एकदम से छींक ऐसे आगे ऊपर आ गई। I'm so तो sorry। उधर मुंह कर लेते ना। अब नहीं करता मैम, so sorry मैम। हो ये क्या किया तुमने फिर से? मैम छींक मारी है मैंने, इसमें कोई बुरी बात थोड़ी ना है। तो इसमें अच्छी बात कौन सी है? नहीं अच्छी बात क्या, मतलब एक छींक आई है, मैं अपना मुंह साइड पे तो नहीं रख सकता, एकदम आ गई। तो तुम साइड पे रख दो, मैंने इधर क्यों किया? देखिए बात सुना, छींक ने ना इस दफा मुझे एसएमएस नहीं किया कि भाईजान मैं आ रही हूँ कि नहीं आ रही, तो वो गलती से हो जाती है। अब मैं तो गलती से मुंह उधर कर लो ना, गलती से मुंह देखिए इधर आप क्यों बिला करना? वजह गुस्सा कर रही है। मेरी बात सुने, मेरा थूक इतना गंदा नहीं है, आप इससे फेशियल मसाज भी कर साफ सकती होता हैं। है? अब मेरा वाला साफ है ना, मिसल फेशियल मसाज भी कर सकती हैं। तुम अपना कर लो, मुझे और तो जरूरत नहीं है। और तो आप अब टूथ ब्रश भी कर सकती हैं मेरे थूक के साथ, इतना अच्छा होता है। तुम अपने कर लो, मुझे नहीं चाहिए। मैडम कैसी बात कर रही हैं, अभी तो गलत बात कर दी ना आपने मेरे तो इतना। तुम सही बात कर रहे हो। हाँ तो और मैं मेडिकम यूज करता हूँ, मेरा थूक बड़ा साफ सुथरा होता है, आप टेंशन ना लें। टूथपेस्ट कोई भी देखिए- यूज कर रहा हो ना, थूक गंदा ही होता है। देखिए बात सुने, आप अपना नंबर दें, मैं आपको भी गंदा कर दूंगा, मसला कोई नहीं। मेरा तुम्हारे मुंह पे थप्पड़ लगाने, तुम्हें तमीज नहीं है? तमीज तो है मैडम, अच्छी बड़ी ये तमीज। तमीज है, इसीलिए ये बात कर रहे हो। यार क्या कर रहे हो हाँ यार? तुमने क्या कर दिया? जानी वो छींक आई थी मेरे ना, वो थूक आ उधर गया। करते ना, इधर क्यों किया? वो उधर का पता नहीं ना चल रहा था यार, सॉरी यार, मेरी जान छोड़ी। क्या यार क्या कर रहे हो तुम गुस्सा क्यों? करीब तो हो ना थोड़ा सा मेरे, इतना परेशानी वाली कौन सी बात है? छींक की तो थी ना, होगी तो हो तुम? गई। यार उधर कर देते, तुमने ऊपर क्यों किया? देखो उधर मैं कैसे कर सकता जब इधर जगह थी, पॉइंट है ना। चलो ठीक है यार, अब मुझे नहाना पड़ेगा यार। नहाना पड़े, बात सुनो ना, सॉरी साथ तो नहीं नहा सकते, खैर मतलब मैं अपने घर जाके नहा लूंगा, तो अपने घर जाके नहा लेना, सही है? ऐसा कर लें, चलो फिर चलो। यार क्या कर रहे हो? जानी तुमसे मोहब्बत बढ़ा रहा हूँ, मोहब्बत भी नहीं बढ़ा सकता, आओ गले मिलो भाई यार से। कैसी मोहब्बत है, मैं जानता भी नहीं आपको और आप मोहब्बत आओ ना, की जान बात कर पहचान बनाते हैं, तुम गले मिलोगे तो जान पहचान बनेगी ना। इधर आओ, बात ऐसे तो नहीं सुनो, बनती इधर तो ना। आओ। रहे हो। यार डर रहे हो ना तुम मुझसे? सही से बताओ, डर रहे हो ना?
हो कितने पागल हैं आप, पागल खाने से आए हैं क्या? मैडम क्या हो गया, पागल खाने से थूक ही तो है वो एकदम। देखे? तो छींक क्यों आ गए, मेरे को छींक तो गई आप साइड पे भी जाके कर सकते थे। यार मैं साइड पे कैसे जाऊँ, साइड पे सुसु आया तो बंदा जा सकता है ना, छींक एकदम आती है। उसने ना को मुझे मैसेज आया ना कि उसने व्हाट्सएप किया मेरे को कि भाईजान मैं आ रही हूँ, ऐसा तो नहीं ना होता। आप जी, देखिए पेंडू है आप। नहीं पेंडू क्या मतलब, तो और क्या? अब थूक इतनी बुरी चीज थोड़ी होती है। आप थूक मोबाइल पे लगा के मोबाइल भी साफ कर आप सकते ऐसे हैं। साफ करते हैं हाँ तो मैं तो ऐसे ही साफ करता हूँ, मोबाइल में चमक जाता है सारा का सारा। लगाऊंगी आपके। नहीं थप्पड़ लगाने की क्या बात है, आप आइसक्रीम के ऊपर भी लगा के खा सकती हैं, इसमें कोई जी इशू पेंडू है। नहीं। पेंडू वाली कौन सी बात होगी, देखिए सारे देखे मेरे कपड़े भी गंदे हो गए हैं। सारे गंदे हो गए आपके और कपड़े। क्या? अच्छा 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 एक क्या मसला है यार तुम्हें? क्या मसला है, क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो, ये क्या किया है? क्या किया मैंने? आपको नहीं पता ये क्या किया? नहीं पता ना, मुझे पता था मैं इधर आता। नहीं क्यों किया ये आपने? मैंने एक बार मना नहीं किया आपको यार, बस इतना वैसे क्या ही मसला है? थूक पीछे क्यों जमा है घूम बहुत सारा, मैंने कहा मैं फेंक दूं, निकाल दूं एक ही दफा। रहे हो? ऐसे निकाल दो, मेरे पे निकालना है आप। हाँ भाई ये क्या की है? हाँ ये क्या की है? जानी खांसी आ गई थी, छींक आ यार गई एकदम से। खांसी आनी थी, थूके मेरे पे गिरानी है, क्या कर रहे हो? पागल तो नहीं हो आप? आई एम सॉरी यार, मुझे पता नहीं चला यार। यार ये क्या कर दिया भाई? आई एम सो सॉरी यार, आई एम सो सॉरी। यार सॉरी मर्जी वाली बात है यार से ज्यादा। जानी मुझे पता नहीं चला, इसलिए माजरत यार, माजरत। तेरा मसला क्या हो गया? तेरा मसला की है? एक मिनट भाई बात सुन, मैं बताता हूँ। थोका का तो सटी। जानी रुक तो जाओ, बता रहा हूँ, एक मिनट खड़े हो जाओ, जितनी तुम्हारी सेहत है ग्लूकोज की बोतलें लगवाओ जाके। भाई तुम लड़ रहे हो। जाके उधर जाके छींके मारना, क्या कर अरे क्या रहा है? जानी बात सुन, मैंने एक बरसों की ना थूक यार, जमा की अबे- थी। सुन लो ना, एक बरसों की थूक जमा की थी, सारी तुम्हारे ऊपर फेंकनी मैंने, क्योंकि जब भी मैं कोई गंदा इंसान देखूँ ना, ऑटोमेटिकली थूक बाहर आ जाता है मेरा। ओ भाई थूके गिरा, उधर जाके गिरा, देख कितना बड़ा। ओ भाई ओ यार क्या, ओ हेलो क्या कर रहे हैं यार? अच्छा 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 सॉरी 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 सॉरी, मजाक करो, मजाक मजाक करो, कैमरा लगा प्रैंक करो यार ये क्या बात है यार? सॉरी यार, यूट्यूब पे चैनल है, उसमें ना प्रैंक्स वगैरह, प्रैंक्स वीडियोस वगैरह बनाते हैं हमसे। सॉरी। तो ये ना शावर था, ये देखो, ये शावर किया था मैंने आपके ऊपर, तो अगर आपको कोई इशू हो तो क्लिप यूज़ कर सकता हूँ आपका। चलो थैंक यू सो मच यार, थैंक यू। मजाक करो, वहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, आई एम सो सॉरी। मेरा यूट्यूब पे चैनल है, उसके लिए प्रैंक्स करता हूँ, ये देखें मैं ये कर रहा था। तो अगर आपको कोई इशू हो तो मैं आपको क्लिप यूज़ कर सकता हूँ अपनी वीडियो में। चलिए थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच। मजाक कर रहा हूँ जानी, मजाक कर रहा हूँ, कैमरा लगा उस साइड पे, प्रैंक कर रहा हूँ मैं। आई एम सो सॉरी, वो थूक नहीं थी, वो ये था। तो नहीं नहाना पड़ेगा तुझे, टेंशन है, तो अभी अगले साल छोटी ईद पे नहाना। तो अगर कोई इशू ना हो तो क्लिप यूज़ कर सकता हूँ आपका मैं, कर लूँ? चलो थैंक यू सो मच यार, थैंक यू सो मच। आंटी बस मेरी तो ऐसी है, मैं क्या करूँ? खुद हो गया आंटी तुम। अच्छा, एक मिनट, एक easy, बदतमीज। मजाक कर रहा हूँ, मजाक क्या कर बता प्रैंक कर रहा हूँ, कैमरा लगा साइड पे। आई एम सो सॉरी, आई एम सो सॉरी। मैं ना यूट्यूब पे चैनल है, उस पर मैं प्रैंक्स वगैरह करता हूँ। ये क्या था? ये मैंने ये देखो ये। तो आई एम सो सॉरी, अगर आपको कोई इशू ना तो मैं आपको क्लिप यूज़ कर सकता हूँ अपनी वीडियो में। अच्छा थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू। यार तू क्या कर मजाक रहा है? करो, कैमरा लगा, कैमरा लगा, प्रैंक कर रहा हूँ। आई एम सो यार छोड़ दे यार। आई एम सो सॉरी, आई एम सो सॉरी, आई एम सॉरी। मेरा यूट्यूब पे चैनल डैट वाज क्रेजी के नाम से, तो उसमें फनी वीडियोस वगैरह बनाता हूँ। अगर कोई इशू ना तो क्लिप यूज़ कर सकता हूँ आपका मैं। हाँ कर लो। चलो थैंक यू सो मच। मैंने आपका थप्पड़ लगाना है। आई एम सो सॉरी, मजाक कर रहा हूँ, गुस्सा ना करें, प्रैंक करें। वहाँ पे लगा हुआ है कैमरा, वो चेक करें एकदम। अजीब इंसान है। आई एम सो सॉरी। मेरा यूट्यूब पे चैनल है, मैं उसके लिए फनी वीडियोस वगैरह ऐसे बनाता हूँ। तो अगर आपको कोई इशू ना तो मैं आपको क्लिप यूज़ कर सकता हूँ अपनी वीडियो में। चलें थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच। तो सारा थूक खत्म तो करना ना मैंने, गलत बात है, मेरे पे तू खत्म करनी है। कुछ भी नहीं होता। ये क्या कर रहे हो? तुम्हें शर्म नहीं आ रही? क्या है यार ये? प्रैंक करो, कैमरा लगा, कैमरा लगा। किस किस्म का प्रैंक कर रहे हो? वो देखो, कैसा प्रैंक होता है? आई एम सो सॉरी, आई एम सो सॉरी। ये ना शावर है, देखो शावर है मेरे पास, मैं थूक नहीं फेंक इसको रहा नीचे रखो, इसको अंदर रखो, इसको अंदर रखो। तो अगर आपको कुछ हो तो आप क्लिप कर सकते हो अपनी वीडियो में। चलो थैंक यू सो मच यार, थैंक यू सो मच गाइस फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद है तो जल्दी से लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो। नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो इस वीडियो कौन सा पार्ट था जो आपको सबसे ज्यादा पसंद है। इस वीडियो में हम करते हैं 100 के लाइक, जल्दी से लाइक कर दो। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।